Welcome dear students, myself Ashutosh Marathe. I'll be discussing in front of you today's paper for physics. So let's start with our empty paper discussion, subject physics. So let's start with question number one. Question number one is, equation of a line having slope 4 and passing through origin. So we are having the equation y is equal to mx plus c. So where c is your intercept, m will be your slope. This is y coordinate, x coordinate. So generally for your any line y is equal to mx plus c, this m will be your slope. This will be your intercept. This will be y and this is x. Now this line having slope 4 and passing through origin it is. So m will be 4 and as it is passing through origin, your c will be 0. So your line will look like this and its slope will be 4. So y is equal to 4x plus 0 implies your y will be equal to 4x. So the option 1 is, option A is the correct option. So answer is A. So note it down. If you are not, pause the video and note it down. Second will go for question number second. If the equation of a line is given by y is equal to 2x plus 3, what is its slope? Very simple. Y is equal to 2x plus 3. Just compare with y is equal to mx plus c. So m will be 2. So m will be 2. So slope will be 2. So this will be your option B. Now we'll go for question number 3. For question number 3, the intercept made by line 4y is equal to 2x plus 4 with y-axis. So first of all, rearrange the equation in the form of y is equal to mx plus c. So dividing by 4 both sides, what will get? 4y upon 4 will be equal to 2x by 4 plus 4 by 4. So 4 will get cancelled, 2 2s are 4, 4 1s are 4. So I will get y is equal to x by 2 plus 1. So implies, can I write y is equal to 1 by 2 into x plus 1. So ye ho gaya iska slope, ye ho gaya iska intercept. तो स्लोप बन गया 1 बाई टू, इंटरसेप्ट बन गया 1, आपका ऑप्शन ये सी है, इसका आंसर बन जाएगा सी. विल गो फॉर नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 4. क्वेश्चन नंबर 4 इज गिवन, आपको क्या दिया बेटा? इक्वेशन ऑफ अ लाइन हैविंग स्लोप 5 एंड पासिंग थ्रू पॉइंट 3 4. सो एम दिया है 5 एंड पॉइंट दिया है, कितना दिया है? पासिंग थ्रू कितना दिया है? 3 4. ओके, सो जस्ट कॉल इट एज एक्स वन एंड कॉल इट एज वाई वन. सो आवर इक्वेशन इज वाई इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी. ओके, सो ये पॉइंट से लाइन पास कर रहे हैं 3 4, आर गेटिंग अ पॉइंट. सो व्हाट दे आर आस्किंग, इक्वेशन ऑफ अ लाइन. सो जस्ट डायरेक्टली यू कैन डू द थिंग इज दैट वाई को ले लो, वाई आपका इक्वेशन है ना, वाई माइनस वाई वन इज इक्वल टू स्लोप इंटू एक्स माइनस एक्स वन. इधर इंटरसेप्ट तो कुछ दिया है. सो वाई माइनस वाई वन कितना? 4
is equal to 5 into x minus 3. फिर कितना बन गया? y is equal to 5x minus 5 3 जा 15 और ये minus 4 इधर चला गया plus 4. So y will be 5x minus 15 plus 4 minus 11. So this will be your equation. Option कितना है बेटा उसमें दिया हुआ? Option is C. So इसका option आएगा C. Okay. We'll go for next one. Question number 5. So let me read that. What is the question number 5? The value of pi by 6 radian. तो एकदम सिंपल है, बताने का जरूरत नहीं है. Pi by 6 radian is equal to how many degree? So your 2 pi radian is equal to 360 degree. 2 pi radian is 360 degree. So pi by 6. So pi by 6 radian is equal to x degree. So 2 pi into x, 2 pi x will be 360 into pi by 6. So x kitna ban jayega? 360 into pi by 6 into 1 by 2 pi. Pi pi will get cancelled, 6 to the 12 or either ye 60 ho jayega, ye 30 ho jayega. So ka x kitna ban jayega? 30. So angle will be 30 degree. So let's enjoy the session. ऑप्शन सी आएगा. तो बेटा इसके लिए आपको दिया होगा, एक फॉर्मूला दिया होगा आपको. क्या फॉर्मूला दिया होगा? इसके चलते अपन को क्या करना है बेटा, वी कैन डू, ये मिल गया ना, 2 पाई रेडियन इज इक्वल टू 360 डिग्री. तो 1 डिग्री के लिए कितना आएगा ये भी निकाल सकते हैं. तो 1 डिग्री के लिए x इंटू 360 क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करो विल बी 2 पाई रेडियन. तो x कितना बन जाएगा? 2 पाई बाय 360 रेडियन. तो ये बन जाएगा पाई बाय 180. तो अगर 1 डिग्री ले लोगे आपका बन जाएगा पाई बाय 180, और अगर 1 रेडियन ले लोगे 180 बाय पाई. तो डिग्री टू रेडियन, अगर डिग्री है तो रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए पाई बाय 180 से मल्टीप्लाई करो. रेडियन टू डिग्री 180 बाय पाई से मल्टीप्लाई करो. आपको सर ने सिखाया होगा. सो दैट्स नॉट अ बिग टास्क. लेट्स गो फॉर क्वेश्चन नंबर 6. तो बेटा व्हाट इज गिवन इन द क्वेश्चन नंबर 6? लेट अस डू द क्वेश्चन नंबर 6. आपको दिया है वैल्यू ऑफ साइन 120. साइन 120 डिग्री. तो पहले इसको स्प्लिट करो, जो अपन को मालूम है वैल्यू उसमें स्प्लिट करो. 120 कैन बी रिटन एज 90 प्लस 30. साइन 90 का वैल्यू मालूम है, साइन 30 का वैल्यू मालूम है. तो आप यूज कर सकते हो साइन ए प्लस माइनस बी. इसका फॉर्मूला क्या होता है? साइन ए कॉस बी प्लस माइनस कॉस ए साइन बी. तो यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे मैं प्लस ही कर देता हूँ. तो मैं क्या लिखूंगा? तो मेरा साइन 120 डिग्री विल बी साइन 90 प्लस 30 विल बी साइन 90 कॉस 30 प्लस कॉस 90 साइन 30. साइन 90 कितना आएगा? 1 आएगा. कॉस 30 प्लस कॉस 90 0 आएगा, 0 नहीं सब. तो कॉस 30 का वैल्यू जितना आएगा उतना आपका वैल्यू है. तो कॉस 30 का कितना था? 1 बाई 2 आता. तो इसका आंसर आएगा 1 बाय 2. ओके, इसके बाद में हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की. क्वेश्चन नंबर 7 इज गिवन वैल्यू ऑफ 270 डिग्री इन रेडियन. वैसे ही 270 डिग्री इज इक्वल टू एक्स रेडियन. तो आपका कुछ भी कर सकते हैं. 180 डिग्री को आप पाई रेडियन बोलते हैं ना, तो 270 डिग्री को कितना? तो 270 मल्टीप्लाइड बाय पाई. डायरेक्टली आपने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन भी किया तो चलता है x विल बी 270 पाई अपॉन 180. तो थ्री पाई बाय. ओके, ये करने का जरूरत नहीं है आपको. आपको मिल सकता है अगर आपने पूरा सर्कल का स्टडी किया है तो पूरा सर्कल
टोटल सर्कल 360 को आप कितना बोलते हो? 2 पाई रेडियन बोलते हो। ये 180 को कितना बोलते हो? पाई बोलते हो। हाँ, 90 को बोलते हैं पाई बाय 2। तो ये 180 मतलब ये पूरा पाई हो गया। उसमें आप कितना ऐड करोगे? ये हो गया आपका, इसमें आप पाई बाय 2 ऐड करोगे। तो ये ऐसे भी हो सकता है, पाई प्लस पाई बाय 2, सो 2 पाई प्लस पाई 3 पाई बाय 2। ये ऐसे भी कर सकते। तो ऑप्शन आपका बन गया, ऑप्शन बी बन गया। ओके, सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड द 7 क्वेश्चंस। लेट्स गो फॉर नेक्स्ट क्वेश्चन। आपको पूछा है मैक्सिमम वैल्यू ऑफ 3 sin x + 4 cos x + 5। तो बेटा ये थोड़ा ट्रिकी है आपके लिए, बट इट हैज सम ट्रिक्स। ओके, वो हम अप्लाई करेंगे। ट्रिक्स मतलब डायरेक्टली आप फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो। तो आपको क्या दिया है? क्वेश्चन नंबर 8, आपको फाइंड करना है मैक्सिमम वैल्यू ऑफ कितना दिया है, 3 sin x + 4 cos x + 5। तो बेटा इसको कंपेयर करो, आपको कंपेयर करना है y = a sin x + b cos x + c। a sin x, ये बन गया sin x का मल्टीप्लायर कांस्टेंट, प्लस ये cos x का b cos x और प्लस c। तो इसमें अगर आप लिख लोगे तो जो आपका y आएगा तो किसके बीच में बिलोंग करेगा वो दिखाते हैं। यहां पे ये बन जाएगा a स्क्वायर + b स्क्वायर रूट इसका + c, और यहां पे इसका वैल्यू आएगा उल्टा करने का, इसका इसको माइनस करने का, इसको ये प्लस ही रखने का, इसको माइनस करने का। तो ये बन जाएगा c माइनस रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर। हिंट, इसको बोलते हैं हिंट। y कैसे बिलोंग करेगा? इस केस में आपका y बिलोंग करता है इसमें से, c माइनस रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर और रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी। इसको बोलते हैं इसका मिनिमम वैल्यू। क्या बोलते हैं? अगर मिनिमम पूछा है तो आपका ये मिनिमम, और इसको बोलते हैं मैक्सिमम। तो y एक तो इस वैल्यू से इस वैल्यू तक जा सकता है। तो अपन को पूछा है मैक्सिमम वैल्यू, तो मैक्सिमम वैल्यू ट्राई करते हैं। मैक्सिमम वैल्यू कितना हो जाएगा बेटा? रूट ऑफ a कितना है यहाँ पे? ये a मिल गया मुझे, ये b मिल गया और ये c। सो 3 स्क्वायर + 4 स्क्वायर ये बन गया + 5। रूट ऑफ 3 स्क्वायर 9, 4 स्क्वायर 16, ये + 5 बन गया। तो ये टोटल कितना बन गया? 9 प्लस 16 25, रूट ऑफ 25 प्लस 5, ये आएगा 25 का रूट 5, 5 प्लस 5 ये आएगा 10। तो आपका ऑप्शन आएगा बी। सो करेक्ट ऑप्शन विल बी ऑप्शन बी। तो इसको नोट डाउन करो बेटा, ये आपको आईएमपी करो इसको। तो अगर आपको मैक्सिमम वैल्यू पूछा है तो ये ट्रिक यूज कर लेना, समझ गए बेटा? ओके, तभी जाते हैं क्वेश्चन नंबर 19। क्या हो गया आपका? पॉज करो वीडियो को और उसको स्क्रीनशॉट ले लो। ओके, सो लेट्स गो फॉर द क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 इज, व्हाट इज द स्लोप ऑफ द लाइन गिवन इन द फिगर। एकदम सिंपल है, एंगल दिया है 45। तो हम क्या करते हैं? टैन थीटा निकलते हैं। तो y बन गया, x बन गया, इसको बोलते हैं थीटा। तो मेरा m कैसे होता है? m इज इक्वल टू y2 माइनस y1 अपॉन x2 माइनस x1, इसी को बोलते हैं tan थीटा। तो यहाँ पे मेरा m कितना बन गया? tan 45, दैट इज sin 45 अपॉन cos 45। तो ये दोनों का वैल्यू 1 बाय रूट टू, ये हो जाएगा 1। सो स्लोप कितना बन जाएगा? कितना बन गया? 1 बन। इसका ऑप्शन आएगा आपका बी। If any problem is there, refer this and try to solve. Okay? इसको बना डालो। ये कितना हो गया था? क्वेश्चन नंबर आपका 9। इसको लिख के लो। Okay? Let's go for the question number 10. So, बेटा for question number 10, क्या है आपका? Find the value of sin alpha. और alpha आपको ये दिया है, थीटा ये दिया है, ये 13 दिया है, पाई और ये 12। साइन अल्फा
ये क्या हो जाएगा, अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो अपोजिट वैल्यू कितना है 12, हाइपोटेन्यूज कितना है 13, सो 12/13 इज द आंसर। यहाँ पे कितना है आपका है ऑप्शन बी। इसी को सर ने आपको नाम वगैरह भी दिया होगा, उसके हिसाब से भी आपने किया तो चलता है, ऐसा कुछ नहीं। अपना अपना नाम जो होता है उसको बोलते हैं ना, अलग अलग नाम देते हैं उसको, वो भी चलता है, ऐसा कुछ नहीं। ओके, और ये कितना है 11 ऑप्शन, क्वेश्चन 11 इधर ही करके दिखाता हूँ आपको। फाइंड द वैल्यू ऑफ साइन 150, ये सेम है, साइन 150 हमने किया है क्या ना, हमने कितना किया था, हाँ 120 किया, तो 150 आप करो अभी, कैसे करोगे, साइन 90+30, तो साइन ए कॉस बी, साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी, तो कॉस 90 जीरो हो जाएगा, ये पूरा जीरो हो जाएगा, साइन 91 हो जाएगा, और कॉस 30 का जो वैल्यू आएगा वो आपका इधर आपका आंसर आएगा, तो आंसर आएगा आपका 1/2। आगे आंसर, ओके, इसके बाद में जाते हैं क्वेश्चन नंबर 12 के लिए, अगर आपको चाहिए इसको नोट डाउन कर, ओके बन गया बेटा। सो विल गो फॉर क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 है आपका सेम, क्या है, फाइंड मैक्सिमम वैल्यू ऑफ, कितने का निकालना है, y इज इक्वल टू 3 sin x + 4 cos x। तो यहां पे आपको c नहीं दिया है ना बेटा, आपको c नहीं दिया, तो मैंने क्या फॉर्मूला दिया था, c माइनस रूट ऑफ a² + b² लेस देन और इक्वल टू y लेस देन इक्वल टू रूट ऑफ a² + b² माइनस प्लस c। तो यहाँ पे a कितना है, a अपना 3, b अपना 4, c बन गया 0, तो 0 माइनस, ये मिनिमम वैल्यू है ना, मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, तो क्या है मैक्सिमम या मिनिमम, मैक्सिमम पूछा है ना, मैक्सिमम पूछा, तो ये बन जाएगा, अगर मैक्सिमम वैल्यू है तो अपन को मिल जाएगा रूट ऑफ 3² + 4² + 0, ये बन जाएगा 25√0, ये बन गया 5, तो आंसर आएगा आपका 5, अब 5 कितना है ऑप्शन ए। यहां तक तो हमने कर दिया है, अभी ये जो लाइन दिया है ये ले लो, अभी पूरा निकाल के ये ट्रिक यूज कर देगा इसको। ओके बेटा, लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 तो आपको 10th में किया होगा बेटा आपने, तो ज्यादा उसमें करने का कुछ जरूरत नहीं है। 13 में आपको क्या दिया है, एक लाइन दिया है और उसका इक्वेशन निकालना है अपने को। लाइन क्या दिया बेटा, तो लाइन दिया है आपको ऐसा दिया है, और ये कोऑर्डिनेट ये दिया है इंटरसेप्ट 3 और ये 2 दिया है, डबल इंटरसेप्ट फॉर्म, तो ये क्या बन गया आपका लाइन का डबल इंटरसेप्ट फॉर्म बन गया। ओके, तो ये इसको देखते ही आप पता कर सकते हो इसका स्लोप कितना आएगा, स्लोप m विल बी 3/2। तो अभी ऑप्शन में जिस लाइन का स्लोप 3/2 है, एक ही लाइन का है, तो आपका पहला ही ऑप्शन है ऑप्शन ए बन जाएगा। ऑप्शन ए में आपको क्या दिया है, 3/2x + 3, तो जिसका स्लोप 3/2 है वो आपका हो जाएगा। सो दैट वाज अबाउट द क्वेश्चन 13। अभी क्वेश्चन 14 करते हैं, हो गया बेटा आपका इसको, इसको नोट डाउन कर लो बेटा, हो गया। क्वेश्चन नंबर 14, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ टैन 135 डिग्री। ओके, तो टैन ए प्लस टैन बी का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, यूज फॉर्मूला फॉर टैन ए प्लस बी, तो 135 को कैसे करेंगे, 90+45, तो टैन ए टैन बी अपॉन 1+ वो सब आप यूज कर सकते हो, इसका तो वैल्यू आपको मालूम है, इसका वैल्यू आएगा -1 आएगा। ओके, सो विल गो फॉर क्वेश्चन नंबर 15।
ओके इसको डायरेक्टली फॉर्मूला यूज करो आएगा आपका आंसर, कुछ तो आप भी करना चाहिए ना। क्वेश्चन 15, क्वेश्चन 15, y इज इक्वल टू 2 sin x, व्हाट इज द मिनिमम वैल्यू? ये थोड़ा थिंक करने का है, इसका क्या करने का आपको मिनिमम वैल्यू यूज कर फाइंड करने का। तो बेटा आपका जो साइन फंक्शन है, तो साइन फंक्शन कैसे लिखते हैं, इफ y इज इक्वल टू साइन x, तो साइन x आपका कैसे बिलोंग करता है, माइनस वन लेस देन इक्वल टू साइन एक्स लेस देन इक्वल टू प्लस वन। तो साइन एक्स तो कहाँ से कहाँ ये करेगा, ये मिनिमम और ये मैक्सिमम, तो अपने के लिए ये कैसे बन गया, टू इंटू माइनस वन एंड टू इंटू प्लस वन, सो ये बन जाएगा माइनस टू लेस देन इक्वल टू टू साइन एक्स लेस देन इक्वल टू प्लस टू, इसका मिनिमम वैल्यू बन गया माइनस टू, मेरा आंसर बन गया माइनस टू। ऑप्शन ऑप्शन कितना है आपका, ऑप्शन डी। तो 15 क्वेश्चन हो गया अपना और 10 क्वेश्चन बचा है, वो भी करेंगे अभी फटाफट, हो गया ये। चलो क्वेश्चन नंबर 16 लेते हैं। देखो बेटा क्वेश्चन नंबर 16 में क्या पूछा है, इक्वेशन इक्वेशन एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 4, ये क्या रिप्रेजेंट करेगा। ओके तो इसमें तो कुछ प्रॉब्लम नहीं है, आपको एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू ए स्क्वायर के फॉर्म में करना है, तो कितना बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 2 स्क्वायर, तो ये बन जाएगा अपना सर्कल का इक्वेशन। तो ऑप्शन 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 है आपका ऑप्शन ए बन जाएगा। अगर इसमें एक्स स्क्वायर अपॉन ए स्क्वायर वाई स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर ऐसे फॉर्मेट में हो तो इलिप्स बन जाएगा, वो भी आगे है। क्वेश्चन नंबर 17, अभी इसको हो गया होगा तो मैं इसको हटा देता हूँ। ओके विल गो फॉर क्वेश्चन नंबर 17। बेटा 17 थोड़ा ध्यान से देखो क्या दिया है, इफ y इज इक्वल टू e रेस टू 4x देन डिवाइड बाय dx। यहां पे क्या करने का देखो, वी कैन राइट, देखो बेटा वी कैन राइट dy बाय dx टू बी dy बाय dA इंटू dA बाय dx, इसको बोलते हैं चेंज रूल। ओके अगर ये रूल अप्लाई करेंगे तो यहां पे क्या करने का, लेट 4x इज इक्वल टू a, 4x को क्या करने का a मानने का, क्योंकि आपको e रेस टू x का डेरिवेटिव मालूम है, अगर y e रेस टू x है, अगर y मेरा e रेस टू x है तो आपका dy by dx कितना आता है, e रेस टू x का e रेस टू x ही रहता है, ये आपको मालूम है। तो यहां पे 4x को बोलने का a, तो देयरफॉर अगर a इज इक्वल टू 4x तो dA बाई डी एक्स कितना हो जाएगा, 4x का डेरिवेटिव 4 बन जाएगा, 4 इंटू 1 एक्स का डेरिवेटिव 1 और ये 1 बन गया, और आपका y कितना है, y इज इक्वल टू e रेस टू a बन जाएगा, तो इसका dy बाई डी ए कितना बन जाएगा, dy बाई डी ए कितना बन जाएगा e रेस टू a बराबर। तो e रेस टू a का मतलब कितना होगा, a मतलब अपना 4x है, तो e रेस टू 4x बन जाएगा। तो अभी अप्लाई करते हैं, तो अप्लाई वी गेट क्या मिल जाएगा अपन को, dy by dx क्या हो जाएगा, dy by dA कहाँ है आपका, dy by dA, तो ये क्या बन गया e raise to 4x into dA by dx, ये बन जाएगा 4x, are getting it, oh no 4x not 4, very sorry, कितना बन जाएगा ये 4 e raise to 4x, ये आपका VIMP है। इस टाइप के प्रॉब्लम आपको हर टाइम को आने चाहिए, क्योंकि वो 11th एंड 12th
आपको इससे डील करना पड़ेगा, छोटे छोटे बड़े बड़े प्रॉब्लम ऐसे डेरिवेटिव वाले आपको डील करने पड़ेंगे। सो दैट वॉज द 17th क्वेश्चन। अभी ये भी आपका 18th वाला भी सेम है, इसको अगर चाहिए तो नोट डाउन कर लो। इज दैट क्लियर टू यू? ओके चले गो फॉर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18। अब 18 क्या है देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में आपको दिया है y इज इक्वल टू 2x क्यूब, आपको निकालना है dy बाई dx। अगर कौन सा भी कांस्टेंट है तो कांस्टेंट आपका डेरिवेटिव हो, इंटीग्रेशन हो, लिमिट, कंटिन्यूटी, कहां कोई भी अप्लाई करो, कांस्टेंट है। अगर मल्टीप्लीकेशन में कांस्टेंट शुड बी आउटसाइड द डेरिवेटिव, उसको डेरिवेटिव में नहीं लेते। तो यहां पे आपका dy बाई dx आते समय दो को बाजू में रखने का और इसका x क्यूब का डेरिवेटिव लिखने का, समझ गए? x क्यूब का डेरिवेटिव कितना आएगा, 3x स्क्वायर। सो 3 × 2 = 6x स्क्वायर, ये आंसर बन गया। तो इसका जनरल फॉर्मूला क्या है, जनरल लिखने के लिए आपको अगर चाहिए, इन जनरल इफ y इज इक्वल टू a x स्क्वायर, तो इसका कितना आएगा dy by dx ऑलवेज कितना आएगा 2ax। वैसे ही y इज इक्वल टू a x टू द पावर n, x टू पावर n का कितना nx रेस टू n माइनस 1, तो y डैश का मतलब ये dy by dx, इसको y डैश भी बोलते हैं। dy by dx कितना बन जाएगा n a x रेस टू n माइनस 1, ऐसे आप उसको यूज कर सकते हैं, इसलिए आपको देख रखा है। ओके यू मे नोट डाउन, हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के लिए, यू मे नोट डाउन। ओके हर एक प्रॉब्लम के बाद आप उसको पॉज करो, पॉज करने के बाद उसका स्क्रीनशॉट ले लो, नहीं तो आपके नोटबुक में नोट डाउन करो इफ यू वांट। इफ यू आर फाइन विद द क्वेश्चन देन नो प्रॉब्लम, आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम, आई एम जस्ट हियर टू डिस्कस ईच एंड एवरी प्रॉब्लम। दोज हु आर हैविंग एनीथिंग डाउट दे मे गेट इट क्लियर। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस 6x, देन व्हाट विल बी dy बाय dx। अभी क्या है आपका एक्स स्क्वायर माइनस 6x दिया है, तो बेटा इफ y इज इक्वल टू, ये अभी देता हूं मैं दो फंक्शन देते, इसको फंक्शन बोलते, दिस इज फंक्शन ऑफ x, दिस इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ x, सो fx प्लस gx, fx इज अ फंक्शन ऑफ x, ये मैथ्स में बोलते हैं इसको, gx इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ x। तो क्या करते हैं, तो dy by dx लेते समय d by dx fx का भी लेते हैं प्लस d by dx gx का भी लेते हैं, दोनों का भी लेते हैं। तो अभी मतलब क्या है, dy by dx निकालते समय आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, सेपरेटली फाइंड आउट द डेरिवेटिव्स ऑफ x स्क्वायर एंड 6x, एंड इन बिटवीन साइन क्या है, नेगेटिव साइन है, तो उनको सबट्रैक्ट करो। देयरफॉर dy by dx विल बी x स्क्वायर का डेरिवेटिव कितना होगा 2x माइनस, वो कैरी फॉरवर्ड करो साइन, 6 का डेरिवेटिव नहीं आएगा, आउटसाइड बनेगा x का डेरिवेटिव 1, तो ये बन गया 2x माइनस 6 इनटू 1 इज 6, सो आंसर विल बी 2x माइनस 6। तो ऑप्शन कितना है बेटा अपना, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी आएगा। ओके बेटा इसको नोट डाउन करो, हम जाते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। ओके क्वेश्चन नंबर 20 है आपका, एक आपको आर्क दिया है, ये थीटा दिया है, ये कितना दिया बेटा, ये 6 दिया है, 6 सेंटीमीटर, और ये दिया है 5 सेंटीमीटर, और क्या पूछा है, फाइंड एंगल थीटा। तो थीटा निकालने के लिए थीटा इज ऑलवेज रेशियो ऑफ आर्क अपॉन रेडियस, तो आर्क कितना है आपका पाई अपॉन 6, तो भी पाई बाय 6 कितना बन गया,
पाई मतलब कितना, 180 अपॉन 6, सो ये बन गया 30 डिग्री. सो आंसर मेरा बन गया आंसर विल बी 30 डिग्री. तो ये आपका आंसर कितना दिया. हाँ अरे ये ऑप्शन आपका डी आना चाहिए. ओके बाद में आपका क्वेश्चन नंबर 21 इसको लिख के लो. ओके अभी आएगा आपका क्वेश्चन नंबर 21. ट्वेंटी वन में क्या दिया है आपको, एक ट्रायंगल दिया है. ये आपका बेसिक ट्रिग्नोमेट्री से है ना, याद करो ए बी सी दिया है और क्या पूछा है, फाइंड टैन थीटा. टैन थीटा कैसा, साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा. साइन थीटा कितना, अपोजिट अपॉन हाइपोटेन्यूज और ये एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेन्यूज. तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो, इसको लिखने का भी जरूरत नहीं है. आपको मालूम है वो मेरे को भी मालूम है, आपको ये मालूम है. ओके टैन थीटा विल बी अपोजिट अपॉन एडजेसेंट ए बी अपॉन बी सी. तो आपका कितना ऑप्शन है, ऑप्शन बी. हो गया इसके बाद 22 ले बेटा. 22 क्या है, 22 है व्हाट इज द वैल्यू ऑफ टैन 45 माइनस टैन 37. ओके तो आपको टैन 37 का वैल्यू मालूम होना चाहिए. एक होता है 37 के लिए साइन, एक होता है कॉस. सो एक आता है 3/5 साइन 37 अपॉन कॉस 37. साइन कितना आता है, 3/5 आता है, कॉस आता है 4/5. तो ये 5/5 कैंसिल हो जाएगा. सो टेन 37 आपका बच जाएगा 3/4. बन गया. तो अभी टेन 45 माइनस टेन 37 कितना बन जाएगा, टेन 45 1 बन जाएगा और ये टेन 37 3/4 बन जाएगा. तो 1 - 3/4 - 3 1/4. सो आंसर आएगा आपका 1/4. ऑप्शन कितना है, ये बन जाएगा आपका ऑप्शन सी. अगर आपको चाहिए तो इसको नोट डाउन. तो बड़ा अभी लास्ट वाले 3 क्वेश्चन बचे हैं. अभी क्वेश्चन नंबर 23 में क्या दिया है. अभी 23 को ठीक से आपको रीड करना पड़ेगा. ये आपका क्या बोलते हैं उसको, वर्ड प्रॉब्लम है आपके भाषण. ओके चलो रब दिस. ओके आपको क्या दिया बेटा, द रेडियस ऑफ अ सर्कुलर प्लेट इंक्रीजेस एट द रेट ऑफ 0.1 सेंटीमीटर पर सेकंड. ओके सो रेट ऑफ इंक्रीज इन रेडियस दिया है आपको. इसी को मैं बोल सकता हूं, दैट इज रेट ऑफ चेंज ऑफ रेडियस. कैसा, विथ रिस्पेक्ट टू टाइम दिया है. सो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो आपका आप जो लिखते हैं इफ वाई इज इक्वल टू एफ एक्स देन डी वाई बाई डी एक्स है ना, ये जो डी वाई बाई डी एक्स है आपका, इसको बोलते हैं रेट ऑफ चेंज ऑफ वाई विथ रिस्पेक्ट टू एक्स. क्या बोलते हैं, डी वाई बाई डी एक्स को क्या बोलते हैं, अगर वाई इज इक्वल टू एफ एक्स है आपका तो रेट ऑफ चेंज ऑफ वाई विथ रिस्पेक्ट टू एक्स बोलते हैं. तो आपको क्या दिया है, रेडियस चेंज हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम. अगर आपका रेडियस चेंज हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, मतलब दैट इज रेडियस इज फंक्शन ऑफ टाइम. रेडियस क्या है, टाइम का फंक्शन है, मतलब आर विल बी फंक्शन ऑफ टाइम. ऐसे लिखते हैं इसको, लिखते सर. तो ये जो दिया है आपका रेडियस चेंजिंग विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो अपन को क्या दिया है, देयरफॉर गिवन क्या दिया है, गिवन आपको क्या दिया है, डी आर बाई डी टी विल बी इक्वल टू कितना दिया है,
0.1 सेंटीमीटर पर सेकंड। ये एक दिया आपको। अभी उन्होंने पूछा है एट व्हाट रेट डज द एरिया इंक्रीजेस व्हेन द रेडियस ऑफ प्लेट इज 5/π। तो क्या पूछा है आपको वो इंपॉर्टेंट है। उन्होंने पूछा है एरिया विथ रिस्पेक्ट टू टाइम ऑफ कोर्स कितना होगा व्हेन आर वी आर कितना दिया आपको आर दिया है 5/π है। अगर आर को दिया है 5/π तो आपका एरिया कितना बन जाए। एकदम सिंपल क्वेश्चन। देखो प्लेट कौन सा दिया है सर्कुलर प्लेट दिया तो अपना प्लेट कौन सा है सर्कुलर प्लेट उसका एरिया कितना बन जाएगा एरिया विल बी पाई आर स्क्वायर सो ए विल बी इक्वल टू पाई आर स्क्वायर। तो यहां पे क्या होगा आपका ए इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ टाइम एंड आर इज ऑल्सो फंक्शन ऑफ टाइम। तो अगर मेरे को निकालना है डी ए बाय डी टी विल बी पाई इंटू डी बाय डी टी ऑफ ठीक है मैं आपको सिंपल में बता दूं डी ए बाय डी टी कितना बन जाएगा पाई ऐसे ही बन जाएगा आर स्क्वायर का डेरिवेटिव 2R इंटू डी आर बाय डी टी। ये आपको समझ में आया कौन सा भी अगर y इज इक्वल टू x लिया तो dy बाय dx कैसे लिखते हो आप dy बाय dx इज इक्वल टू 1 इंटू dx बाय dx मतलब x का विद रिस्पेक्ट टू x लेकिन ये 1 आता है इसलिए लिखते नहीं उसको लेकिन यहाँ पे आपको वो लिखना पड़ेगा। ये मेथड है लिखने के लिए मतलब अगर आपको मैंने ऐसे ही पूछा तो आप इसका आंसर कितना दे दोगे 2πr dA बाय dt कितना दोगे आंसर आप 2πr सर लेकिन लिखते समय उसको लिखना पड़ेगा पाई 2πr इंटू आर का फिर से डेरिवेटिव लिखना पड़ेगा मतलब जो इनसाइड है किसका स्क्वायर लिया है आर का तो उसका डेरिवेटिव फिर से लिखना पड़ेगा विथ रिस्पेक्ट टू टी। तो अपन के पास है तो डी ए बाई डी टी पाई तो उतना ही चलेगा 2 इंटू आर कितना दिया 5/π पाई ने पाई को काटा डी आर बाई डी टी कितना दिया है 0.1 मिलेगा बराबर ओके। तो ये आपका आएगा इधर आएगा 1 तो आपका ऑप्शन कितना है ऑप्शन 1 ऑप्शन ए ओके। नाउ 24 को दिखाने का जरूरत नहीं है आपको मैं ऐसे ही बोल देता हूं जो लाइन y को पैरेलल है वो x इज इक्वल टू 4 आएगा ओके। फिर भी लिख देता हूं आपको क्वेश्चन नंबर 24 ये y एक्सिस है आपका और ये आपको 10th में हुआ है तो नो प्रॉब्लम जो लाइन आपके y एक्सिस को पैरेलल है ये 4 है ये y है ये x है तो इसका आंसर आएगा x इज इक्वल टू 4 तो आपका ऑप्शन कितना आएगा ऑप्शन सी दिया है ओके बेटा। और लास्ट इधर ही लिख देता हूँ क्वेश्चन नहीं तो इधर लिखो आगे लिखो अभी हो गया ये लास्ट वाला क्वेश्चन है। सो लास्ट वाला क्वेश्चन क्या है क्वेश्चन 25 उसमें क्या दिया है x स्क्वायर बाय 4 प्लस y स्क्वायर बाय 1 इज इक्वल टू 1 ओके। तो ये अपना x स्क्वायर अपॉन a स्क्वायर y स्क्वायर अपॉन b स्क्वायर उसके फॉर्मेट में मैं आपको बल बताया था जब मैंने आपको दिया था ये कौन सा इक्वेशन बनेगा आपका इलिप्स का बन जाएगा ओके। सो इट इज द इक्वेशन ऑफ इलिप्स तो ये कौन सा बन जाएगा आपका ऑप्शन बी बन जाएगा ओके बेटा। सो इन दिस वे वी हैव कंप्लीटेड अवर थ्रू आउट डिस्कशन ऑफ एम्प्टी पेपर फॉर योर फिजिक्स सब्जेक्ट। सो स्टिल इफ यू आर हैविंग एनी क्वेरी एनी डाउट you may ask on my personal number you are knowing that always I am sending you the videos har roz aapko video send kar deta hu aaj aapko milne ka mauka mila so milte rahenge iske baad bhi to theek se padhai karo maine ek dekha aapko kuch doubt nahi hota hai theek hai agar aap video dekh ke aapko sab clear ho raha hoga to abhi aaj exam mein samjhega agar kisi ko doubt nahi hai to sabko out of out mark milna chahiye dekhte hain इसका क्या होता है। तो आई एम श्योर इसके बाद ये एग्जाम के बाद
हर एक का डाउट आना चालू हो जाएगा. आई नो दैट. सो थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग द पेपर डिस्कशन एंड आई होप यू अंडरस्टूड ईच एंड एवरी क्वेश्चन. अगेन लेट मी टेल यू, इफ यू आर हैविंग एनी डाउट यू मे आस्क मी. थैंक्स अ लॉट.